पहले के वीडियो में हमने आपको गिलोय की प्रॉपर्टीज और इसके फायदों के बारे में बताया था। अभी हम इसको बनाने का तरीका बता रहे हैं। भगोने में आधा लीटर पानी लेना है, उसमें गिलोय की पत्तियां, तना डालना है और आधा लीटर पानी में उबालना है 4-5 काली मिर्ची डालकर। पानी आधा रह जाए इसे छान कर उपयोग में लेना है सुबह खाली पेट। इससे आपका रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ेगी, शरीर में विषैले तत्वों का नाश होगा, ज्वर नाश होगा, किसी भी तरह का गठिया वायु से निजात मिलेगी। इसका उपयोग आप एंटीबैक्टीरियल, एंटी फंगल, वर्षा ऋतु में हो रहे इन्फेक्शन से बचाव के लिए भी कर सकते हैं।